There are plethora of topics in human resource management, and I, Megha Guleria, Masters in HR and Finance, delivering a lecture on topic training. But before that, I want to tell some little about human resource management. Human resource management is a process of manages and develop the human elements of an enterprise. ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट वो प्रोसेस है जिसमें ऑर्गेनाइजेशन में काम कर रही वर्कफोर्स को मैनेज और डेवलप किया जाता है बिकॉज ऑर्गेनाइजेशन गोल अचीव हो सके एंड विदाउट ह्यूमंस और वर्कफोर्स देयर इज़ नो ऑर्गेनाइजेशन. सो ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट में प्लानिंग, ऑर्गेनाइजिंग, डायरेक्टिंग एंड कंट्रोलिंग करके ह्यूमन एलिमेंट को मैनेज किया जाता है. Now moving forward with our main topic, training. Meaning of training is the act of increasing the knowledge and skills of an employee for doing a specific job. Training एक ऐसा method है जो कि employee की knowledge और skills को बढ़ाता है, increase करता है. Next is training definition. According to Edwin B. Flippo, training is the act of increasing the knowledge and skill of an employee for doing a particular job. B. Flippo ने यही कहा है कि training एक ऐसी activity या एक ऐसा method है जो कि employee या एक person जो कि एक particular job कर रहा है उसके regarding उसके knowledge और skills को increase करता है. फॉर एग्ज़ाम्पल, अगर एक मैनेजर एक कॉन्फ्लिक्ट को नहीं सुलझा पा रहा है या कोई भी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं कर पा रहा है तो उसको ट्रेनिंग दी जाएगी. ट्रेनिंग इज़ अबाउट मैनेजमेंट कॉन्फ्लिक्ट्स, ट्रेनिंग इज़ अबाउट प्रॉब्लम सॉल्विंग लाइक दिस. नेक्स्ट इज ऑब्जेक्टिव्स ऑफ ट्रेनिंग. ट्रेनिंग के ऑब्जेक्टिव क्या हैं, उद्देश्य क्या है. First one is the basic objective of training is to help develop capacities and capabilities of the employees, both new and old, upgrading their skills and knowledge. Training का basic objective क्या है? Person चाहे जो पुराना है या नया है organization में काम कर रहा है उसकी capacities और capabilities को develop करना. Second one is training aims to help existing employees in improving their levels of performance on their present job assignments. और जो पुराने मतलब existing workers हैं या employees हैं वो काम कर रहे हैं उनकी performance quality को improve करना वो training के वजह से होती है. With the help of training they enhance their performance quality. Third one is the main objective of training is to bring about efficiency and effectiveness in an organization may remain competitive in highly competitive market situations and for the achievement of organization goals. Main objective kya hai training ka? Ki efficiency and effectiveness ko leke aana kaam mein. मतलब employee should how to do a work in an effective way and that should be possible only by training. With the help of training, everyone can easily achieve their goal in an organization. So effectiveness or efficiency training की वजह से आती है हमारे काम में या in an organization में. जो workers काम कर रहे हैं, employees काम कर रहे हैं, अगर वो एक particular काम कर रहे हैं उनको वो काम नहीं आ रहा है लेकिन training जो मेथड है वो हेल्प करता है उनकी एफिशिएंसी को बढ़ाने में और इफ़ेक्टिवनेस क्रिएट करने में. नेक्स्ट वन इज़ इम्पॉर्टेंस ऑफ ट्रेनिंग. व्हाट आर द इम्पॉर्टेंस ऑफ ट्रेनिंग? ट्रेनिंग की इम्पॉर्टेंस क्या है, नीड्स क्या है, क्यों ज़रूरी है ट्रेनिंग? फर्स्ट वन इज़ इंक्रीज प्रोडक्टिविटी. प्रोडक्टिविटी को बढ़ाने के लिए हम ट्रेनिंग प्रोवाइड करवाते हैं. ट्रेनिंग इम्प्रूव्स द स्किल्स एंड एफिशिएंसी रिजल्ट in better quantity and quality production. With the help of training we know how to do work in an effective way with short period and quality wise superb. So it increases the productivity.
मतलब हमें पता है कि हमें अपना काम कैसे करना है, और जिस काम का पता होता है कि वो कैसे करना है, उसको करने के लिए टाइम भी कम लगता है और क्वालिटी भी इम्प्रूव होती है, इसलिए प्रोडक्टिविटी इंक्रीज़ होती है। सेकंड वन इज़ हायर एम्प्लॉय मोरल। एम्प्लॉयज़ का मोरल कैसे हाई होता है ट्रेनिंग का? एक वर्कर, एक एम्प्लॉय तभी खुश है जब वो ऑर्गेनाइजेशन में अपने काम से सेटिस्फाइड है, जब उसकी परफॉर्मेंस एकदम अच्छी है। और अच्छी परफॉर्मेंस तभी होगी जब वो अपने वर्क में इंटरेस्टेड है, और वर्क में इंटरेस्ट तभी आएगा जब वो अपनी क्वालिटीज़ को इम्प्रूव करेगा, और विद दी हेल्प ऑफ ट्रेनिंग एम्प्लॉय का मोरल एनहांस होगा विद डूइंग दिस काइंड ऑफ एक्टिविटीज़। थर्ड इज़ लेस सुपरविजन। लेस सुपरविजन का मतलब है अगर एम्प्लॉय और वर्कर अपने काम में ट्रेंड है तो सुपरविजन की कम ज़रूरत पड़ेगी। द डिग्री ऑफ सुपरविजन रिक्वायर्ड फॉर अ ट्रेंड वर्कर विल बी लेस। अगर तो ट्रेंड वर्कर है, उसको काम आता है, तो उसमें लेस सुपरविजन की ज़रूरत होगी, टाइम भी वेस्ट नहीं होगा। लेकिन अगर ट्रेनिंग देने की ज़रूरत है तो उस अगर काम अच्छे से नहीं हो रहा है तो उसमें सुपरविजन ज़्यादा ज़रूरत होती है और ट्रेनिंग की ज़्यादा ज़रूरत होती है और टाइम भी ज़्यादा लगता है। फोर्थ वन इज़ लेस वेस्टेज। अनट्रेन्ड वर्कर मे वेस्ट मोर मटीरियल्स, डैमेज मशीन्स एंड इक्विपमेंट एंड मे कॉजेज एक्सीडेंट्स, बट इट इफ़ वर्कर इज़ ट्रेंड ही विल यूज़ द मशीन्स एंड इक्विपमेंट इन अ सिस्टमेटिक वे, कॉजिंग लेस वेस्टेज। लेस वेस्टेज तब होगा जब एक पर्सन, एक एम्प्लॉय को काम अपना आता है, ही इज़ फुली ट्रेंड इन हिज वर्क। और जहाँ पे अगर काम में ट्रेंड नहीं है तो वो क्या करेगा, मशीन्स डैमेज करेगा, इक्विपमेंट का यूज़ नहीं करने आता होगा तो एक्सीडेंट भी हो सकता है। बट इफ़ वर्कर इज़ ट्रेंड ही विल यूज़ द मशीन एंड इक्विपमेंट इन अ सिस्टमेटिक वे, मतलब वो सिस्टमेटिक वे में काम करेगा अपना, और जिससे वेस्टेज क्या होगी, कम होगी। लास्ट वन इज़ रिड्यूस टर्नओवर एंड एब्सेंटिज्म। लेबर टर्नओवर एंड एब्सेंटिज्म तब होती है जब वर्कर अपनी जॉब से सेटिस्फाई ना हो। जब वर्कर प्रॉपरली ट्रेंड होगा, इंटरेस्टेड होगा अपने काम में, तो वो जॉब से सेटिस्फाई होगा और खुद ब खुद ऑटोमेटिकली एब्सेंटिज्म एंड टर्नओवर इज रिड्यूसेस। नेक्स्ट इज ट्रेनिंग इज गिवन टू। ट्रेनिंग किस किस को दी जाती है? ट्रेनिंग दी जाती है न्यू कैंडिडेट को। ट्रेनिंग इज़ गिवन टू न्यू कैंडिडेट, एग्जिस्टिंग एम्प्लॉयज़। न्यू कैंडिडेट को तब दी जाती है क्योंकि वो नया नया आया होता है ऑर्गेनाइजेशन में, ही डोंट नो हाउ टू डू वर्क। सेकेंड वन इज़ एग्जिस्टिंग एम्प्लॉयज़। एग्जिस्टिंग एम्प्लॉयज़ को तब ज़रूरत पड़ती है जब कोई टेक्नोलॉजी फीचर नया आया हो, या वो अपने काम को अच्छे से नहीं कर रहा हो, कन्फ्लिक्ट आ गए हो उसके काम में, तो उसको ट्रेनिंग दी जाती है। व्हेन प्रमोशन एंड करियर ग्रोथ इज़ इम्पॉर्टेंट। जब प्रमोशन का पीरियड होता है या करियर ग्रोथ का पीरियड होता है तब भी ट्रेनिंग दी जाती है। इफ़ एनी अपडेटिंग फीचर टेक प्लेस इन टेक्नोलॉजी, और अगर टेक्नोलॉजी में कोई चेंज आया है तब भी एम्प्लॉयज़ या वर्कर को ट्रेनिंग दी जाती है। स्टेप्स इन सिस्टमेटिक ट्रेनिंग प्लान। सिस्टमेटिक ट्रेनिंग प्लान क्या है, कौन कौन से स्टेप्स हैं सिस्टमेटिक ट्रेनिंग प्लान में? फर्स्ट वन इज़ डिटर्मिनिंग ट्रेनिंग नीड्स। हम स्टेप्स कर रहे हैं सिस्टमेटिक ट्रेनिंग प्लान के। फर्स्ट स्टेप क्या होगा इसका? डिटर्मिनिंग ट्रेनिंग नीड्स, वेदर ट्रेनिंग इज़ नीडेड एंड विच टाइप ऑफ ट्रेनिंग इज़ नीडेड। इसमें क्या आएगा कि कब ट्रेनिंग की ज़रूरत है और किस टाइप की ट्रेनिंग की ज़रूरत है देने के लिए। नेक्स्ट इज़ एस्टेब्लिशिंग ट्रेनिंग पॉलिसीज। ट्रेनिंग पॉलिसीज कौन कौन सी हैं? सच अ पॉलिसी रिप्रेजेंट द टॉप मैनेजमेंट रिस्पॉन्सिबिलिटी फॉर अ ट्रेनिंग ऑफ इट्स एम्प्लॉय। टॉप मैनेजमेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी क्या है, क्या बनती है पॉलिसीज में, क्या होनी चाहिए जो ट्रेनिंग में एम्प्लॉयज़ को उसकी इफ़ेक्टिवनेस या उसकी क्वालिटीज़ को इम्प्रूव करवाए, वो उस पॉलिसी में क्या क्या मेंशन होना चाहिए। थर्ड वन इज़ सेटिंग गोल्स एंड ऑब्जेक्टिव ऑफ ट्रेनिंग। फिर आएगा ऑब्जेक्टिव और गोल्स
of training. Immediate objective of training should be to help an employee to improve. ऐसे ऑब्जेक्टिव होने चाहिए जो एम्प्लॉय की वर्क को इम्प्रूव कर सके. जो वो प्रेजेंट जॉब कर रहा है उसमें उसको कोई मुश्किल ना आए, वो एकदम परफेक्ट हो अपनी जॉब में. इस तरीके की ट्रेनिंग गोल सेट होने चाहिए. प्रिपेयरिंग ट्रेनिंग बजट. ट्रेनिंग बजट में आएगा कि ट्रेनिंग बजट में आएगा एलोकेशन ऑफ फंड्स. एलोकेशन ऑफ फंड्स टू कैरी फॉरवर्ड द ट्रेनिंग एक्टिविटीज़. मतलब ट्रेनिंग एक्टिविटीज़ हमारी रुकनी नहीं चाहिए. इतने फंड होने चाहिए हमारे पास कि हमारे पास सारे ट्रेनिंग इक्विपमेंट अवेलेबल हों ताकि हमारी सारी ट्रेनिंग एक्टिविटीज़ पॉसिबल हो सके. नेक्स्ट इज़ डिसाइडिंग अबाउट द ट्रेनिंग वेन्यू. ट्रेनिंग वेन्यू ऑफ विल बी द प्लेस वेयर द आउटसाइड एजेंसी इज़ लोकेटेड. मतलब एक ऐसा वेन्यू होता है जहाँ पर आउटसाइड एजेंसी लोकेट की जाती है जो ट्रेनिंग प्रोवाइड करती है. नेक्स्ट इज़ डिसाइडिंग अबाउट द मेथड्स एंड टेक्निक्स टू बी डिप्लॉयड इन ट्रेनिंग. इट इज़ डिपेंड्स ऑन नंबर ऑफ पर्सन, डेप्थ ऑफ नॉलेज, टाइम, कॉस्ट एट्सेट्रा. नेक्स्ट, डिटर्मिनिंग मेथड्स ऑफ इवेलुएटिंग ट्रेनिंग. अब जब ट्रेनिंग का सारा प्रोसेस हो चुका है, सारा स्टेप्स हो चुका है, सिस्टमेटिक वे में ट्रेनिंग हम दे चुके हैं, लास्ट स्टेप इज़ जजिंग, मेजरिंग, इवेलुएटिंग द परफॉर्मेंस ऑफ एम्प्लॉय. अब वो एम्प्लॉय अपनी जॉब के रिलेटेड काम कैसे कर रहा है जब उसको पूरी तरीके से ट्रेनिंग दे दी जाती है. मीन्स फीडबैक. नेक्स्ट इज मैथड्स और टेक्निक्स ऑफ ट्रेनिंग. ट्रेनिंग के मैथड्स और टेक्निक्स कौन कौन सी है. फर्स्ट इज ऑफ द जॉब ट्रेनिंग मैथड एंड ऑन द जॉब ट्रेनिंग मैथड. सेकेंड वन, फर्स्ट इज़ ऑफ द जॉब ट्रेनिंग मेथड. इसमें क्या कौन कौन से मेथड्स हैं. द मेथड्स आर जॉब इंस्ट्रक्शन ट्रेनिंग, कोचिंग, मेंटरिंग, पोजीशन रोटेशन, अपरेंटिसशिप, कमिटी असाइनमेंट्स. ऑन द जॉब ट्रेनिंग मेथड्स, वेस्टिब्यूल ट्रेनिंग, रोल प्लेइंग, लेक्चर मेथड, कॉन्फ्रेंस मेथड एंड प्रोग्राम मेथड, प्रोग्राम लर्निंग. These are the methods or techniques of training. Thank you.